दोस्तों, ये जहाज टाइटैनिक का भी बाप है, जो 20 मंजिला इमारत जितना ऊंचा है। ये दुनिया का सबसे बड़ा क्रूज शिप है, जिसका नाम है आइकॉन ऑफ द सीज। इसे जनवरी 2024 में ही लॉन्च किया गया है। आखिर इतने बड़े शिप को किस देश ने बनाया है और इसमें एक आदमी का किराया कितना है, तो चलो जानते हैं। दोस्तों, आइकॉनिक ऑफ द सीज टाइटैनिक से 5 गुना बड़ा और भारी है। जहां टाइटैनिक का वजन 5000 टन था, वही इसका वजन 2,50,000 टन है। दुनिया के सबसे बड़े जहाज को फिनलैंड की कंपनी द्वारा बनाया गया है, जिसका नाम है रॉयल कैरिबियन, और इसमें दिन के हिसाब से नहीं, हफ्ते के हिसाब से यात्रा की जाती है। और इसमें एक हफ्ते यात्रा करने का किराया 61 लाख रुपए है। ऐसी फैक्ट्स वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब करें।